ये देखिए दोस्तों, आज हमारे पास एक्टिवा आई है और हमने इसका किक टापा खोला हुआ है। तो दोस्तों इसमें प्रॉब्लम क्या था, इसका जो सेल्फ था ये सही से काम नहीं कर रहा था। ये देखिए हमने बैंडेक्स और इसका मंदिर जो होता है ये हमने खोला हुआ है। हम सेल मार रहे थे दोस्तों, इसमें किच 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 की आवाज़ आ रही थी, काफ़ी ज़्यादा साउंड कर रही थी, जो कि सुनने में भी काफ़ी ज़्यादा बेकार लग रहा था। तो ये इसी के कारण आवाज़ कर रहा था, क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा प्ले हो गई है। ठीक है, इसका जो बैंडेक्स है दोस्तों ये सही है, लेकिन इसका जो मंदिर है ये ख़राब है। ये देखिए काफ़ी ज़्यादा प्ले आ गई है इसमें। ये देखिए ये काफ़ी ज़्यादा प्ले आ गई है इसमें। तो बैंडेक्स हमारा सही है, जो हमारा मंदिर है ये वाला ये ख़राब है। तो इसी को चेंज करेंगे हम। इसमें ख़राब क्या होता है दोस्तों, यहाँ पे ये देखिए यहाँ पे एक बुश बना होता है, यहाँ पे बुश बना होता है गोल सा ये वाला, ये घिस जाता है। इसके कारण क्या है कि हमारा जो सेल्फ है वो सही से काम नहीं करता है और सही से चलता नहीं है। इसी के कारण हमें प्रॉब्लम आती है। तो आज हम इसको चेंज करेंगे।